जो काम कर रहा है वो ठीक है। नीतीश कुमार ठीक है, नीतीश कुमार ठीक है, एकदम ठीक है। तेजस्वी यादव कह रहे हैं युवा को रोजगार देंगे। वो रोजगार का देंगे। अच्छा, लालू यादव के समय कानून व्यवस्था कैसा था चाचा? ठीक था? एकदम गिरा हुआ था। तो अभी काम नहीं देखे, लालू को काम देखे थे कि लालू को रीजन में मार काट दुनिया जहान बहुत हुआ। न रात के चलते थे न दिन के चलते थे। दिनों को वैसे गोली पिस्तौल होता था, रातों को गोली पिस्तौल होता था। क्या दिक्कत होता था? बोल देते थे तो? पहले देते थे बीजेपी में, लेकिन कहते थे कि दे रहे लालू में वोट। ऐसे करना हाँ, पड़ता झूठ था? बोलना पड़ता था। नीतीश बाबू हम जिंदाबाद है। हाँ? नोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है। आपके अपने सपनों का आशियाना। नमस्कार, मैं दीपक, देख रहे हैं आप भारत लाइव। देखिए, इसी साल बिहार में विधानसभा का चुनाव है और चुनाव से पहले जितनी भी पार्टियां हैं वो खुद को मजबूत करने में लगी है। ठीक है, वो मजबूत अपने आप को कर ले, लेकिन फैसला किसका होता है? जनता का। जनता तय करती है कि सत्ता में कौन होगा और सत्ता से बाहर कौन होगा। और देखिए, इसी लोकतंत्र का सबसे बड़ा त्यौहार जो है वो चुनाव है और इसी त्यौहार को मनाने हम निकल चुके हैं। हमने आपको कई विधानसभा सीटों से ये दिखाने का कोशिश किया है कि बिहार के लिए बेहतर कौन है और बेहतर किया कौन है। तो देखिए, हमारे अगल बगल कुछ लोग हैं, इनसे जानेंगे कि बिहार के लिए बेहतर कौन किया है और बिहार के लिए बेहतर कौन करेगा। सबसे पहले स्वागत है चाचा, आपका क्या नाम हुआ? मेरा नाम रघुनाथ मिश्रा हुआ। रघुनाथ मिश्रा। तो चाचा, हमको ये बताइए कि बिहार में तेजस्वी ठीक है या नीतीश कुमार? जो काम कर रहा है वो ठीक है। नीतीश कुमार ठीक है, नीतीश कुमार ठीक है, एकदम ठीक है। तेजस्वी यादव कह रहे हैं युवा को रोजगार देंगे। वो रोजगार का देंगे। वो तो सुबह से अति क्या बोलता है, वो दिए हुए हैं सुबह से। 15 वर्ष रहे, 20 वर्ष, उनको तो खानदानी राज है। ताना कस रहे हैं आप, है ना, कि रोजगार दे रहे हैं ना? नहीं रोजगार का देंगे वो, रोजगार नहीं देंगे? नहीं देंगे वो। अच्छा, लालू यादव का समय और नीतीश कुमार के समय, दोनों में बेहतर कौन सा समय? नीतीश का है। नीतीश का समय बेहतर है। हाँ, अभी तो चल रहा है इन्हीं को। क्या क्या किया नीतीश कुमार? बहुत कुछ किए हुए, सड़क बना रहे हैं, खेल का मैदान राजगीर में बना दिए जी, खेल का मैदान बन गया राजगीर में। हाँ, वृद्धा पेंशन बढ़ा है अब आपका? वृद्धा पेंशन बढ़ा है। कितना? महिलाओं को भी वृद्धा पेंशन में 1100 रुपया बढ़ाई ना। मैं 400 से 1100? हाँ, 400 से 1100 किए हैं। अच्छा, 125 यूनिट बिजली फ्री मिल रहा है? हाँ, बिजली फ्री मिल रहा है। झूठ नहीं ना है? नहीं सर, मिल रहा है। मिल रहा है। लालू यादव का राजनीति का आधार क्या था बिहार में? वो तो अपने ऊपर सब कुछ लिए हुए हैं। वो अपना ही, उनको तो खानदानी राज है। वो अपने परिवार को बनाते हैं, दूसरे को उनको परिवार में उनको एथी में भी आदमी उनसे पढ़ा लिखा हुआ ज्यादा रहता है, उसको भी नहीं बनाते हैं। वो अपना खानदानी को बनाते मतलब हैं। परिवार को देखते हैं? हाँ, परिवारों को खाली देखते हैं वो। बस परिवार को, उसके अलावा किसी को नहीं? नहीं। तो क्या लगता है कि तेजस्वी यादव बिहार के मुख्यमंत्री बनेंगे तो क्या होगा बिहार में? वो बनबे न करेंगे। बनबे नहीं करेंगे। अच्छा, लालू यादव के समय कानून व्यवस्था कैसा था चाचा? ठीक था? एकदम गिरा हुआ था। गिरा हुआ था? क्या होता था उस समय? बहुत आदमी घर से नहीं निकलता था, डर के मारे घर में बंद रहता था। बंद रहता था? आज निकल पा रहे हैं? आज तो एकदम स्वतंत्र राज है। स्वतंत्र राज है? हाँ, कोई दिक्कत नहीं है? कोई दिक्कत नहीं है। बढ़िया से आ जा रहे हैं। चलिए, देखिए, ये भी पीछे हमारे बैठे हुए, इनसे भी बातचीत कर लेते हैं। बताइए, क्या नाम है चाचा आपका? मेरा नाम अरविंद कुमार हुआ। अरविंद जी, ये बताइए, आपके हिसाब से बिहार के लिए कौन बेहतर है? नीतीश कुमार है। नीतीश कुमार। कुर्मी जाति से तो नहीं है आप? नहीं नहीं नहीं, जाति इसलिए हमने पूछ लिया क्योंकि लोग कहते हैं कि कुर्मी जाति के होंगे कुमार एक टाइटल है जी। हम साहब है, बाकी टाइटल मेरा कुमार है। जो बेहतर किया हम उसको बेहतर आप बोलेंगे। जैसे बेहतर क्या हो बेहतर बोलेंगे। अच्छा, आपको 125 यूनिट बिजली फ्री मिल रहा है? मिला है। तेजस्वी कैसा काम किए थे? कह रहे हैं कि हम रोजगार दिए हैं। तेजस्वी की तो अभी काम ही नहीं देखे। लालू को काम देखे थे कि लालू को रीजन में मार काट दुनिया जहान बहुत हुआ। हाँ, लालू के रीजन में। लालू के रीजन में लालू यादव कैसा नेता थे? नेता तो सबको तो नेता ठीक है। हाँ। गुण का गुजर रहा है कि हमें क्या गुण है। अच्छा, कानून व्यवस्था को लेके क्या कहिएगा 2005 से पहले बिहार में? कानून की व्यवस्था तो भी ठीक है। पहले कैसा था लालू के रीजन में? लालू के रीजन में तो हिया हुआ तो दिक्कत था। दिक्कत था? दिक्कत था। न रात के चलते थे न दिन के चलते थे। दिनों को वैसे गोली पिस्तौल होता था, रातों को गोली पिस्तौल होता था। इतना डर था? इतना डर था। हाँ। आज नहीं डर हम लोग हैं। पुलिस सुनता था? है? पुलिस सुनता था? पुलिस तो आज भी नहीं सुन रहा, उस दिन भी नहीं सुन रहा है। अच्छा, एक बात बताइए हमको, लालू के समय का बार बार लोग कहते हैं जंगल राज था, जंगल राज था। क्या होता था उस जंगल राज में? जंगल राज में क्या होता था? अब तो 100 के बाद एक किया कि जो मंत्री थे
मार काट चोर डकैती ज्यादा होता था, डर मर्डर ज्यादा होता था। अब उससे बहुत कम गया है, कम हो गया है। कम हो गया है। मतलब नीतीश कुमार ठीक काम कर रहे हैं बिहार में। काम किए तब ठीक हुआ, तब नहीं हो रहा है। क्या लगता है आपको कि तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बनेंगे बिहार का? ये तो नहीं कर सकते हैं, हाँ? ये तो नहीं कर सकते हैं कि मुख्यमंत्री बनेगा ना, मतलब भाग भविष्य को जाना है, भाग भविष्य कोई नहीं जाना। हो जाना है। तेजस्वी यादव को 10 में कितना नंबर देंगे आप? हाँ? तेजस्वी को 10 में कितना नंबर देंगे? जैसे मान लेते हैं कि हमको वो पसंद है तो 10 में 2, 3, 4, 5, 6 कितना? हम कितना कहेंगे उसको देंगे नंबर? 10 में से कितना? हाँ? 10 में से क्या नंबर? कई नंबर जाएगा? 4, 3, 2, हाँ नंबर बस हाँ? जल्दी जल्दी। तीसरा नंबर रहेगा। कितना? तीसरा नंबर। तीसरा नंबर नीतीश कुमार को नीतीश को तो फर्स्ट रहेगा। फर्स्ट रहेगा। फर्स्ट रहेगा। मतलब नीतीश को 10 में 10 कह रहे हैं। 10 में 10 का है। नीतीश कुमार अंदर से मुस्कुरा रहे, धीरे से और तेज से शब्द निकाल रहे हैं नीतीश कुमार। क्यों बेहतर है नीतीश कुमार? अच्छे हैं, हम लोग देखे हैं कानून व्यवस्था। कानून व्यवस्था देखे हैं आपने भी? 2005 से पहले का समय देखा है, अभी भी देख रहे हैं? हाँ 2000 से देख रहे हैं। ऐसा क्या बदलाव दिखता है आपको पहले और अब में? बहुत बदलाव है कि जो कि अभी यहाँ खड़ा होकर हम बोल सकते हैं कुछ, पहले नहीं। नहीं बोल सकते थे पहले नहीं बोल सकते थे, अभी बोल सकते हैं। अभी बोल सकते हैं। हाँ अभी किसी का भी नाम ले सकते थे, पहले बोलने में सोचना पड़ता था कि नाम ले कि ना ले। आज नहीं ना सोचना पड़ा। आज नहीं, अब डायरेक्ट बोल सकते हैं कि तेजस्वी जी को नहीं देंगे वोट, नीतीश को देंगे वोट, लालू को नहीं देंगे वोट। पहले ही बोले में सोचे पड़ता था। क्या दिक्कत होता था? बोल देते थे पहले देते थे बीजेपी में, लेकिन कहते थे कि दे रहे हैं लालू में वोट। ऐसे करना हाँ पड़ता झूठ था। बोलना पड़ता था। हाँ तब हाँ कुछ हो रहा है। हम लोग तो आज तक शुरू से जब से वोटर आईडी कार्ड में जुड़े हैं, जब से कमल छाप पर दे रहे हैं, जीते चाहे ना जीते, लेकिन देते हैं। हाँ कमल छाप में क्या देते हैं। ऐसा किया कमल छाप जो लालू यादव ने नहीं किया बिहार में? देखिए टोपी पहन लेते हैं ये लोग जाके, हम लोग हिंदू हैं। अरे बड़ा बात कह रहे टोपी पहन लेते हैं। राम मंदिर बना है, राम मंदिर में देखबे किए हैं का तेजस्वी जवाब दिए थे कि इनसे किसका पेट भरेगा। हॉस्पिटल बना देते, ये अपना राज्य में कई गो हॉस्पिटल बनाए, कई गो मंदिर बनाए। कह रहे कि रोजगार दिए हैं 5 लाख युवाओं को। कहाँ दिए हैं? जमीन लेते थे तो नौकरी देते थे। अरे बाप, जमीन लेते थे तो नौकरी देते थे। हाँ जमीन लेते थे नौकरी देते थे। एक सवाल बताइए हमको, तेजस्वी यादव कहते हैं जो 17 महीना में हम कर दिए वो बिहार में 17 साल में नहीं हुआ। क्या राज में किया? नीतीश के राज में ना हुआ है, नीतीश के राज में हुआ है। हाँ मेन तो नीतीश कुमार है, मुख्यमंत्री जो है उनको। उन्हीं का ना नीतीश से हुआ। नीतीश कुमार नहीं चाहते तो नौकरी दे देते हैं। सही बात है। चलिए अब आपसे पूछ लेते हैं सवाल। आप भी गैस लेके जा रहे थे लेकिन रुक गए। कौन ठीक लगता है आपको, राहुल गांधी की मोदी? नीतीश। अच्छा हाँ नीतीश, वही मोदी या नीतीश एक साथ है? राहुल या तेजस्वी? हाँ। वोट चोरी हुआ आपका? नहीं। कह रहा सब वोट चोरी हो रहा है। नहीं वोट चोरी नहीं हुआ है, कंफर्म है? हाँ चोरी नहीं होता है, नीतीश को देते हैं तो देते हैं। हमने के विकास चाहिए बस। कैसा नेता है नीतीश कुमार? बहुत अच्छा है। तेजस्वी यादव? वो तो मत पूछिए, नहीं पूछे। घोटाले खाली करे पर रहबे करते हैं। घोटाला करने पर? खाली घोटाला कर देते हैं। तो कहेंगे कि देंगे वो देंगे। बिहार के लोग बहुत गरीब लोग, गरीबी भागेगा कैसे? जब फटकड़ी जीने के लायक तैयार नहीं है तो भागेगा कैसे भाई? वो तो सब चीज देंगे। कह रहे हैं कि रोजगार दिए हैं 5 लाख तेजस्वी यादव। कहाँ दिए हैं? कुछ नहीं दिए हैं। कह रहे कि जो बाहर कमाने जाते हैं उसको रोक देंगे हम। हाँ रोकने से रुक जाएगा। नीतीश भले रोक सकते हैं तो रुकेगा, ना तो उनको से नहीं रुकेगा। तेजस्वी से नहीं रुकेगा। अच्छा ये बताइए हमको कि आप अभी जा रहे हैं कहीं, सुरक्षित तरीके से चले जाते हैं आराम से? हाँ कहूँ डर भाई नहीं है अब। पहले नहीं, बहुत फलना जगह कार मारपीट हो गया, फलना जगह कार मारपीट हो गया, ऐसा लगता था। क्या कह रहे हैं चाचा? जब तेजस्वी एक भाई जो अलग हट गया, हाँ। जब अपना भाई एक लात का नहीं हुआ तो किसको होगा? अच्छा मतलब आप तेज प्रताप यादव के बारे में कह रहे हैं? हाँ तेज प्रताप यादव के बारे में। मतलब 2 भाई जब एक साथ नहीं हुए तो बिहार कैसे संभालेंगे? हाँ कैसे संभालेंगे? जब हमारा भाई को यहाँ मार रहा है तो हम उसको साथ नहीं दिया तो उस भाई को कौन बात क्या हुआ? अपना परिवार को नहीं देखा तो परिवार को क्या हुआ? समाज को क्या देखेगा? मतलब परिवार को जो नहीं देखेगा वो बिहार कैसे देखेगा? कैसे देखेगा? चलिए आप बताइए, चलिए ये हम नहीं पूछेंगे, आप उम्र है आपका, नीतीश लालू दोनों को देखे हैं आप, उसमें बेहतर कौन है? तेजस्वी का नहीं पूछेंगे। गई तो बेहतर जो है नीतीश कुमार है, बेहतर है। आप बताइए चाचा, आए हैं गमछा लेके। हाँ कैसे हैं, कौन नेता ठीक है? कौन कौन नेता के बारे में आप पूछ रहे हैं? नीतीश की लालू?
हाँ? नेता बिहार में दो ही नीतीश बाबू हम जिंदाबाद रहे। नीतीश बाबू जिंदाबाद रहे। हाँ रहे। लालू यादव तो अपन है ये जहाँ तहाँ। लेकिन नीतीश कुमार ठीक है। हाँ ठीक है। क्या किए नीतीश कुमार? नीतीश कुमार तो भोजन से लेके, पढ़ाई से लेके, कपड़ा से लेके, बिजली से लेके, राशन से लेके, रुपया से लेके, वृद्धा पेंशन तक हमको प्राप्त किया। कुर्मी नहीं ना है आप? कुर्मी है? नहीं, हम तो ब्राह्मण हैं। अच्छा, कुर्मी नहीं है। नहीं। लोग हमारे साथ जुड़े हुए थे, वो साफ तौर पे कह रहे हैं कि बिहार की विकास की जो बात करेगा हम उसे चुनेंगे, और जैसे ही लालू यादव का नाम आता है तो कहीं ना कहीं लोग जो हैं एक बार 2005 के पहले का जो चीजें हैं उसको स्मरण जरूर करते हैं। अब ऐसे में देखना होगा कि जो यहाँ के लोग हैं किसका पलड़ा जो है वो भारी बता रहे हैं, तो आपने देख ही लिया, लेकिन यहाँ से कौन जीतता है और किसका पलड़ा भारी होगा वो तो समय बताएगा। तो तमाम ऐसे ही खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे। भारत लाइव देख रहे थे आप, धन्यवाद। आपके सपनों को हमने सजाया है, ई होम्स पैनोरमा को हमने बनाया है। ई होम्स मेरा एक सपना था जिसपे मैं पिछले 4 साल से काम कर रहा था। हमने जो बनाया है वो सबने है माना। ई होम्स पैनोरमा में हो आपका भी आशियाना। और फाइनली हमने 2021 में इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया। बहुत लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं कि पूर्णिया जैसे शहर में, बिहार के, एक तो बिहार की बात करें उसमें भी पूर्णिया जैसे छोटे जगह में इस तरह का लाइफस्टाइल देना, ये सुन के हम लोगों को बहुत अच्छा लगता है। ई होम्स में हमने कुछ और भी किया है, जैसे हम जिस जगह में रह रहे हैं हमारे फैमिली सिक्योर हो, उनको सिक्योरिटी का ध्यान में रखा है। आपकी सुविधा और सुरक्षा आपके लिए खास है, ये आपका विश्वास है। इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का 7 लेयर सिक्योरिटी का हमने इस्तेमाल किया है। लस ग्रीन कैंपस को बनाया है। यदि हमारा बाउंड्री वाल है तो वो वर्टिकल गार्डन है। ये जितनी भी फैसिलिटी होता है एक इंटरनेशनल टाउनशिप में ई होम्स है, ये हम लोग विश्वास नहीं कर पा रहे हैं। जो भी हमारे मित्र दोस्त या जो भी हमारे बाहर के बाहर आते हैं तो हम लोगों को बहुत अच्छा सुनने को मिलता है और बहुत अच्छा क्रेडिट मिल रहा है। वो सारा हमने सिर्फ एक बिल्डिंग नहीं बनाया, हमें एक बहुत अच्छा लाइफस्टाइल दिया ई होम्स में, और मेरा एक सपना था जिसको मैं आज फुलफिल होते हुए देख पा रहा हूँ। ये आपका आवास है। ई होम्स पैनोरमा में अब आपका निवास है। ई होम्स पैनोरमा, लग्जूरियस लाइफस्टाइल रीडिफाइंड। पैनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली 938681